चुटकी, एक गरीब घर की छोटी बिल्ली ने एक रात फैसला किया कि गरीबी उसकी तकदीर नहीं बनेगी, और उस रात ने सब कुछ बदल डाल दिया। एक छोटी सी गांव के कोने में एक टूटा फूटा घर था, जिसमें एक गरीब परिवार रहता था। इस घर में एक बिल्ली भी रहती थी, जिसका नाम चुटकी था। चुटकी का रंग सेफ्ट था। परिवार के पास पैसा नहीं था और अक्सर वो लोग खुद भूखे रहते, लेकिन फिर भी चुटकी को थोड़ा दूध और रोटी जरूर देते। एक रात चुटकी ने फैसला किया कि वो अपने घर से निकालकर दुनिया देखने जाएगी। उसने अपने घर के पास के जंगल का रुख किया। जंगल में हर तरफ अंधेरा था, लेकिन चुटकी के दिल में हिम्मत थी। रास्ते में उसकी मुलाकात एक चूहे से हुई। चूहा उससे डर गया और बोला, मुझे मत खाना, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। चुटकी ने कहा, मैं तुम्हें नहीं खाऊंगी, लेकिन मुझे यह बताओ कि यहाँ कुछ खास चीज़ मिल सकती है क्या। चूहा मुस्कारा के बोला, जंगल के बीच एक पुराना महल है जो अब खाली है। वहाँ बहुत सी चीज़ें छुपी हुई हैं। जब चुटकी और चूहा महल के पास पहुँचे तो उन्होंने देखा कि महल के दरवाजे पर एक बड़ी सी दरवाजे की चाबी का निशान बना हुआ था। दरवाज़ा बंद था। चूहा बोला, यह दरवाज़ा तभी खुलेगा जब तुम अपनी सबसे बड़ी खूबी का इस्तेमाल करोगी। चुटकी ने अपनी होशियारी और ताकत से दरवाज़ा खोल दिया। महल के अंदर सोना, मोती और बहुत सी अनमोल चीज़ें थीं, लेकिन उनका रखवाला एक बड़ा सांप था। सांप बोला, यहाँ से कुछ भी ले जाना है तो मुझे एक पहेली का जवाब दो। सांप ने पूछा, मैं वो चीज़ हूँ जो देखी नहीं जा सकती लेकिन महसूस होती हूँ। बताओ, मैं कौन हूँ। चुटकी ने जवाब दिया, तुम मोहब्बत हो। चुटकी ने सोना और अनमोल चीज़ें उठाई और घर लौट आई। परिवार उन चीज़ों को बेचकर अमीर बन गया। अब चुटकी सिर्फ एक बिल्ली नहीं, एक मिसाल बन चुकी थी।